बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक बारिशों के दो लगातार सिलसिले आज शाम रात से मुल्क पर असरअंदाज होंगे, जो कि 17 अप्रैल तक वक्फे वक्फे से जारी रहेंगे। बेतलवर्ज इनमें से पहले मगरबी सिलसिले की वजह से आज शाम रात मुल्क के बहुत से इलाकों में बालाई वस्ती और जनूबी इलाकों में मतला आबरूद रहने, दर्जरात में कमी का इम्कान, जबकि कश्मीर की भी खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब और सिंध में भी कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक पंजाब के बेशतर इलाकों में बादल छाए रहेंगे। मरी गलियात, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जेलम, मियांवाली, खुशाब, सरगोदा, नूरपुर, थाल, डीजी खान, भक्कर, लिया, मुल्तान और गिरदनवा में आंधी गरज चमक के साथ बारिश और कहीं कहीं अलाबारी भी मुतवक्के। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में मतला अबर आलूद रहने और वक्फे वक्फे से बारिश का इम्कान। चतराल, दीर सवात, एबटाबाद, शांगला, बोनीर, मालाकंड, एबटाबाद, मर्दान, सवाबी, चारसदा, नौशहरा, करक, कोहाट, बन्नू, लकी मरवल, डेरा इसमाइल खान, मोहम्मद और गिरदोनवा में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। ज़ोब, शिरानी, मुसाखेल, बारखान, कोलू, कल्लात, ज़ियारत, तुरबत, पंजगोर, मुसलमबाग, लसबिल्ला, कल्लात, जाफराबाद, चागी, नसीराबाद के चवरान समेत बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में बारिश में मुतवक्के, जबकि इस दौरान दादू, जामशोरो, लाड़काना, जैकबाबाद, कश्मोर समेत बालाई सिंध और कराची में भी रात को बूंदाबांदी का इम्कान। आने वाले दिनों में बारिशों में मज़ीद इजाफा होगा। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।